रोको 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 गाइस, अगर आप लोग मिस्टर इंडियन एनर्जी की वीडियो देखते हो तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि मिस्टर इंडियन जी हमारे दिलराज भाई ने अपने स्टाफ को 10 लाख रुपए की गाड़ी दे दी। जी हाँ गाइस, आपको जो करना है वो करिए इस गाड़ी के साथ। उन्होंने इसके उल्टा ही कर दिया। जी हाँ गाइस, उन्होंने इस गाड़ी के साथ प्रैंक किया और उसकी गाड़ी पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय कर दी। जी हाँ गाइस, तोड़ दी। ये वीडियो देख लीजिए आप। मोटा भाई का पावर। दिलराज भाई के साथ प्रैंक करो। तो आज कर दिया सबने मिलकर।